अभी ज़्यादा बढ़ गया है। हाँ, बट इन 2018 मैं वैष्णो देवी जाकर के वापस उतर रहा था जी। तो लास्ट मोमेंट पे आके मेरी एकदम ऐसे लगा बैक पे ना कि जैसे Stuck टूट हो गई। गया। टूट गई। हाँ, मतलब मैंने खड़े होने की बहुत कोशिश की। जी। मुझे किसी ने 2 लोगों ने सपोर्ट से भी खड़ा किया बट मैं खड़ा ही नहीं पाया। फिर मैं कैसे कैसे करके साइड हुआ, 2 घंटे तक मैं लेटा रहा। फिर उसके बाद में लगा कि हाँ मैं धीरे धीरे उठ सकता हूँ। अभी अभी अगर हम 10 में से पेन देखें तो 8 और हाँ 1 पेन आपको अभी एट प्रेजेंट है। ठीक है सर, हम आपको एक असेसमेंट करके फिर आपका अलाइनमेंट करते हैं, उसके बाद हम देखते हैं कैसे क्या रिजल्ट रहता है। ठीक है। नेक को राइट साइड टर्न कीजिए सर, राइट साइड टर्न कीजिए। नेक को लेफ्ट साइड टर्न कीजिए। ये एक वहाँ पेन आता है जी। जैसा कि मैं देखता हूँ आपका राइट लिम्ब बड़ा है, लेफ्ट थोड़ा सा शॉर्टन है राइट के कंपेरेटिवली। मिसअलाइन। दोनों पैरों में, किसी पैर में दर्द आता है सर आपको? नहीं। पैरों में कहीं दर्द नहीं आता। नहीं। आपका लोडोटिक कर्व काफ़ी ज़्यादा बड़ा हुआ है, जो कर्व है ये पूरा बढ़ गया है। ये वाला पेन है, हाँ जी हाँ जी। SI जॉइंट का इस तरफ पेन है आपको। ये दबाने पे पेन आ रहा है, देखिए। हाँ कम आता है लेकिन ये वाला पेन ज़्यादा आ रहा ये है। है। ठीक, ये पेन आ रहा है सर, हाँ ये बहुत ज़्यादा ये ज़्यादा आ रहा है। SI जॉइंट आपको डिस्फंक्शन है और SI जॉइंट के मिसअलाइन होने की वजह से आपको ये वाला पेन यहाँ और इस तरफ जा रहा है। इधर भी पेन आता है सर, ये थोड़ा आता है इधर थोड़ा आता है, बट ये वाला सबसे ज़्यादा है। हाँ ठीक है। सांस लीजिए सर, सांस छोड़िए, सांस लीजिए सर, सांस छोड़िए, सांस लीजिए सर, छोड़िए। इस तरफ लूज है, दूसरी तरफ टाइट है। C3 C4 रिलैक्स, छोड़िए सर, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। आपकी नेक को डीकम्प्रेस कर लेता हूँ मैं। सांस लीजिए सर। अरे क्या बोल रहे हैं? सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, थैंक यू। सांस लीजिए सर, छोड़िए। सांस लीजिए सर, सांस छोड़िए। राइट शॉर्टन है कंपेयर टू लेफ्ट। तो सर ये पेट में कोई नस की भी प्रॉब्लम हो गया जिसकी वजह से ऐसा? जी जी सर। ये मेरा नस नीचे चढ़ना ऊपर चढ़ना। जी जी जी। उधर मुझे कल नस के ऊपर चढ़ी थी जिसकी वजह से मुझे वॉमिटिंग टाइप का कुछ मतलब फील होता था। ओके तो वो मैंने किसी से के पास में करवाया तो उन्होंने मुझे इस वाली फिंगर से जी कुछ झटका दिया। जी। तो वो नस तो शायद कुछ देर तक तो ठीक थी बट कुछ समय बाद में वो नीचे चली गई। वापस मिसलन नहीं, सर स्टमक की मसल स्ट्रांग होनी चाहिए हमारी। यस, हम उसको सेट करते हैं।
यस सर, ब्रीद इन करेंगे आप, ब्रीद आउट, बस सांस लीजिए, सांस छोड़िए। अभी हम देखें दोनों इक्वल आ गई। ठीक, इस पैर को फोल्ड करें, हल्का सा आराम करें, बॉडी को रिलैक्स करें, फिर आराम से बॉडी को यूज करें, हल्का सा यूज करें। सांस लेंगे सर, सांस छोड़ेंगे, रिलीज छोड़ेंगे सर, सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलीज छोड़िए सर, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, ओके, सांस लीजिए, छोड़िए, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ओके, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ओके, ब्रीद या लूज छोड़ दीजिए बॉडी को, ब्रीद इन, मैं पीछे की तरफ लीन करूंगा सर आपको, ब्रीद इन, सर मैं आपको पीछे की तरफ लीन करूंगा, यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ओके, थैंक यू सर। वॉक कीजिए सर, अब देखिए आप गर्दन का भी, करके समय यहाँ पे पेन था अभी वो, बट अभी मैं इजीली कर रहा हूँ, इजीली कर पा रहे हैं। लेकिन जब भी शॉट करता हूँ तो अभी आप अपने पेन को कितने मार्क्स देंगे सर 10 में से? मैं 1 से 2 देंगे, ठीक है। दैट्स ग्रेट फॉर दिस इज, ये आपका पहला सेशन है? बिल्कुल ठीक है। मेरा नाम संजय विजयवर्गीय है और मैं 2014 से लोअर बैक पेन की प्रॉब्लम को फेस कर रहा था, बट और उसके कुछ समय के बाद मतलब अभी 2021 में मुझे डॉक्टर पंकज के लिए किसी ने रिकमेंड किया, तो मैंने यहाँ पर आके और आया, अपना कुछ समय का ट्रीटमेंट मैंने लिया और फील किया कि जहाँ मेरा पेन बहुत ज़्यादा था, अभी अगर मैं उसके कंपैरेटिवली बात करूँ तो वो 10% या 15% इतना सा बचा है। थैंक यू।